check that out. Thank you.
अजीत, गुड टू सी यू, टेल अस हाउ कम यू आर हियर। बिल्कुल, बहुत अमेजिंग सा फोटो शूट होने वाला है क्योंकि यूएनआई इंटरनेशनल ने एक बड़ा अच्छा सा कवर शूट ऑर्गेनाइज किया है। सो मीनाक्षी एंड गौरी हैव डिजाइंड दिस आउटफिट दैट आई एम वेयरिंग एंड आई कैन डेफिनेटली से दैट आई एम लुकिंग रियली नाइस क्योंकि आई थिंक देयर टेस्ट इज रियली कूल, सो आई एम लविंग इट। एंड वी आर अबाउट टू शूट नाउ, वी स्टार्ट करने वाले हैं, इट्स अ कवर शूट एंड आई थिंक दिस अटायर जस्ट मेक्स मी ग्लो, सो आई एम रियली हैप्पी टू बी यू नो वेयरिंग दिस एंड वेयरिंग मीनाक्षी एंड गौरी राइट नाउ। किस ब्रांड के लिए शूट हो रहा है? किस मैगजीन के लिए? जी, मैगजीन के लिए शूट हो रहा है। ये रैनम लामुरा के कवर पेज के लिए शूट हो रहा है एंड इट्स लार्जर देन लाइफ कवर शूट एंड आई एम रियली रियली एक्साइटेड दैट यू नो आई एम गोना बी लुकिंग लाइक दिस ऑन द कवर। So we wanted to do something different, जो मैं हमेशा करती हूँ and because I have an Indian look, I wanted to make little bit of you know थोड़ा सा Western touch, थोड़ा सा Indian look. So I think it's a very good amalgamation of Indian and Western. And I like the way the hair is done and the makeup artist did a great job. Give me her name ना, Radhika, let me say. Ready? So I love the way my hair is styled and I love the makeup done by Radhika. She's done a fab job. क्योंकि I have a very Indian face. So, you know, to create a little Western look becomes a challenge and I'm really excited that this is what has come out of Radhika's hand. And yeah, so I'm looking forward to the shoot. What was the first reaction the moment you and I saw Radhika? So, when I came to know that I'm going to do a cover, you know, obviously, hamesha ye rehta hai ki team kaun si hai and who am I, you know, am I going to shoot with? And the moment I entered, I was like, oh, this is home, let's do it. So, what a good vibe hai. Team is very friendly and very nice. And I think achhe team ke saath jab kaam karte na, to output bahut acha aata hai. So, I'm thankful to Rahul actually to actually have, you know, thought of me. And yeah, I'm really, really looking forward to this. What are the three things or, you know, the important aspect of you look into whenever you associate yourself with any brand? Yeah, when it comes to designing and styling, for me, comfort comes first. If I'm pulling up my dress or pulling down my dress to be comfortable, that's not fashion for me. So comfort. And second is, I think, colors. I love colors, though I'm wearing a very nice beige color right now, but I love bright colors. So that is something that I look forward to doing. And I love the setup here. You know, when we come for a photo shoot, ke liye aate, so we're very excited to see ki hamara setup kaisa hai, how's the, you know, look going to be. And I like the way it's little, you know, thoda sa Indian bhi hai, thoda sa Western bhi hai. So it's really nice. The feel of the set is very, very nice. Lots is happening. Actually, lockdown ke baad, like everyone knows, everyone just kind of went into hibernation. But hum sab ab hibernation se bahar aa rahe hain. And ab I am considering a couple of shows and hoping that exactly the way I'm hoping, वैसा कुछ हो. और कुछ web shows भी हैं, कुछ television shows भी हैं. I think by December I should start rolling in. अब मुझे अपने ये डरपोक वाले zone से निकलना पड़ेगा, brave होना पड़ेगा और set पे जाना पड़ेगा, which is going to happen very soon. जिसको बोल सकते हैं, जो शुरू हुआ है, जैसे आपने कहा क्रांति हो गई है लिटरली ऑफ क्रिएटिवनेस ऑफ यू नो एक टाइम था जब आप मैं कई लोगों को मिलती थी जो कहते थे कि यार हमारे पास बड़ा अच्छा कॉन्सेप्ट है लेकिन चैनल अप्रूव नहीं कर रहा है या यू नो वेट करते थे कि कईयों के पास स्टोरी बहुत अच्छी होती थी, राइटर्स बहुत अच्छे होते थे, बट टू कंसेप्चुलाइज इट बट टू एक्चुअली शो इट टू द ऑडियंस वो जर्नी नहीं पूरी कर पाते थे, विच नाउ इज हैपनिंग। अब आप जो सोच रहे हैं आप इमीडिएटली कुछ नहीं होता तो यूट्यूबर्स एंड अप पुटिंग ऑन यूट्यूब विच इज ब्यूटिफुल। ये टाइम आई थिंक आप क्रिएटिवली एक आई थिंक हमारे सिनेमा का बोल सकते हैं या टेलीविजन का बोल सकते हैं या एज अ होल एज क्रिएटिव जो बोल सकते हैं, आई थिंक इट इज़ द बेस्ट एरा एंड आई एम वेरी लकी कि मैं इस वक्त यू नो एज एन एक्टर मौजूद हूँ जब ये टर्न ओवर हो रहा है। आई नो दैट 10 इयर्स लेटर आई विल बी लुकिंग बैक टू इट, सो इट्स रियली नाइस। आज़ादी के साथ जिम्मेदारी भी आती है जी, बिल्कुल एक नया यू नो एक संशोधन चल रहा है कि एब्सोल्युटली इस पे भी सेंसर होना चाहिए। बिल्कुल होना चाहिए यार, और आई थिंक ये तो एक ऐसा माध्यम है जहाँ बच्चे
बड़े सबके पास मोबाइल है। आप दूध वाले को देखेंगे साइकिल पे, उनके या उनके बच्चे या हमारे बच्चे, सब एवरीबॉडी हैज मोबाइल्स नाउ, व्हिच इज स्केरी बिकॉज पहले हमारे जब मोबाइल्स नहीं होते थे तो यू नो आवर पेरेंट्स यूज्ड टू टेल अस कि हम ये देख सकते हैं, चलो सब रूम में जाओ, तो हमारे पास रूम में जाने के बाद कुछ करने को नहीं होता था। बट नाउ इट्स लिटिल स्केरी, तो सेंसर होना चाहिए, डेफिनेटली एक लाइन होनी चाहिए, एक मर्यादा होनी चाहिए जहाँ पर एक स्टोरी बताना और एक हद को क्रॉस करना कि यार कोई भी देख, डेफिनेटली होना चाहिए। एंड आई एम वेरी हैप्पी कि ये यू नो ये बातें हो रही हैं और कई यू नो लॉट ऑफ थिंग्स आर कमिंग इन प्लेस। एंड आई थिंक धीरे धीरे डिसिप्लिन होना बहुत जरूरी है, बिकॉज पीपल शुड नॉट टेक ड्यू एडवांटेज ऑफ द फैक्ट कि आप क्रिएटिवनेस के साथ कुछ गलत भी है। चलो कोई बात नहीं, दैट कोई बात नहीं, शुड नॉट हैपन। डेफिनेटली मतलब अननेसेसरी नहीं होना चाहिए। द स्टोरी इज देयर, लेट देम शो व्हाट दे हैव टू शो, बट डोंट मेक इट अबाउट यू नो, डोंट मेक इट अबाउट न्यूडिटी, डोंट मेक इट लाइक स्टोरी को न्यूडिटी के अराउंड मत कीजिए। लेकिन अगर न्यूडिटी स्टोरी में आती है देन आई स्टिल जेन्युइनली अंडरस्टैंड, सो देयर हैज टू बी अ आई थिंक एन अंडरस्टैंडिंग। यू नो लास्ट टाइम व्हेन आई मेट यू सेड लेट टॉक अबाउट दिस, वाज यू सेड दैट वी आर लविंग कैन बी यू नो बिटवीन राहुल विद्या एंड हाँ, मुझे पता नहीं था ना राहुल का अपना एक एंगल चल रहा है, मुझे क्या पता, पड़ोसी था मेरा, लेकिन मुझे थोड़ा ना पता था। बट ऑनेस्टली एजाज का चला भी और खत्म भी हो गया यार, एजाज का ऑनेस्टली आई नेवर बॉट इट, सो आई एम सॉरी एजाज, आई यू नो आई एम श्योर आई विल मीट यू समडे एंड गिव यू अ हग, बट आई डोंट बिलीव इन दैट कॉन्सेप्ट। मुझे लगता है कि बिग बॉस के घर में, बिकॉज मैं खुद रह चुकी हूँ, वहाँ पे एक स्ट्रेस होता ही है, क्योंकि हर रोज किसी की भी जिंदगी में आप टास्क, नॉमिनेशन, एक दूसरे के पीछे बात करने वाला माहौल हर रोज नहीं आप झेलते, तो वहाँ पे वो लोग जो झेल रहे हैं इट्स अबनॉर्मल। तो वो अबनॉर्मल कंडीशन में अगर कोई ऐसे हाथ भी रखते हैं कि डोंट वरी, वहाँ भी प्यार हो सकता है, बट वो रियल है कि नहीं, यू विल कम टू नो ओनली व्हेन दे कम आउट, व्हिच मुझे ऑब्वियसली लगा था कि इजाज़ और यू नो बहुत जल्दी पवित्रा का शुरू हो गया, तो आई डिडंट बिलीव दैट, बट आई होप हो जाए। दे लुक वेरी नाइस टुगेदर, यू नो मैच्योर्ड कपल टुगेदर इज रियली नाइस। बट राहुल का था वेरी हैप्पी, उसने जो प्रपोज किया ना, दिल जीत लिया उस लड़के ने मेरा, था यार ये होती ना बात, मतलब सबके सामने जो उसने प्रपोज किया, आई लव्ड इट। अभी आपको कौन लगता है जिस तरह से सब शो जा रहा है, कविता को लेके बहुत सी बातें हुई कहीं कहीं मुझे राय जी यार, कविता का आई थिंक द मेन थिंग इज कि कविता खुद डिसिप्लिन है, लेकिन यू नो डिसिप्लिन बताने में बहुत स्ट्रांग है, लेकिन जब उन पे आती है तो वो कहीं ना कहीं आई थिंक शी बिकम्स अ हिपोक्रेट, शी एंड्स अप रनिंग अवे फ्रॉम व्हाट शी हैड सेड व्हेन शी वाज अ कैप्टन, तो वो करेक्ट नहीं लग रहा, बिकॉज आई एक्सपेक्ट बेटर फ्रॉम हर, यू नो द काइंड ऑफ बैकग्राउंड शी कम्स फ्रॉम, एंड आई लव हर एज एन आर्टिस्ट, यू नो थोड़ी एक्सपेक्टेशन एज अ फैन भी बढ़ जाती है, बिकॉज आई एम अ ह्यूज फैन ऑफ हर। बट मुझे लगता है राहुल अगेन, मैंने कहा ना राहुल ने दिल जीत लिया मेरा यार, जीते ना जीते मेरे लिए जीत चुका है राहुल। राहुल डेफिनेटली राहुल ट्रॉफी लेगा, एंड आई एम श्योर उनकी जो यू नो जो गर्लफ्रेंड है वो साथ में होंगी, और मुझे लगता है जवाब वो ट्रॉफी के साथ ही देने वाली। थैंक यू।